Welcome dear students, this lecture is based on sexual reproduction in plants. Sexual reproduction is the process which involves gametes. Gametes are produced and they fuse to form a new diploid life which is said to be zygote. After successive embryology, that may terminate into the new plant body, and that is the sexual reproduction in plants. So initially we know very well that in case of asexual reproduction, there is no production and involvement of gametes. That's how it form a clone of parent organism, and that was of course uniparental as we discussed earlier. But here in this particular lecture we have to focus on sexual reproduction, which involve gametes, and gametes are produced by meiosis process having crossing over, and that's how here two parents are involved as well. That's how it also bring variations and it becomes so significant process. So here sexual reproduction is so important because it may bring variations which are needed by an organism for the sake of survival here on planet Earth, because here environmental conditions are dynamic, they are changing day by day. Okay, that's how for insurance of survival, one have to change accordingly as per the changes in the surrounding. That's how variations are essential by all higher organisms, whether plant or animals as well. That's how they tend to prefer sexual reproduction for the sake of varieties, variations, adjustment made by an organism with respect to surrounding changes. That is nothing but adaptations which may lead to evolution of a species, and that is the most significant view of sexual reproduction, that it involves gametes and gametes bring variations, and those variations are going to help in adjustment with surrounding changes of an organism, and that may lead to evolution of course. So it is so significant process. There are only two steps in sexual reproduction. Number one, gametogenesis means gamete formations. Here in flower we can say, we will shift on flower very soon. Flower shows presence of sexual whorls like androecium and gynoecium, which produces the respective gametes which fuse together to form a new life. That is the process of fertilization. It means that very clearly we can say sexual reproduction have only two major events. Number one, gamete formation, and number two, their fusion, that is fertilization to form new life. Okay, those are the two events involved in sexual reproduction. So in any plant, generally we know very well that two major steps are there. One step or stage of plant body is said to be sporophyte, where there are no gametes. Plant body is vegetative, and on maturity after juvenile stage we can say plant produces gametes through flowers, and that is the another stage of life called gametophyte, which is restricted to flower itself. So gametophyte is the flower which produces gametes, and rest of the plant body at other stage is said to be sporophyte. So sporophyte और गैमेटोफाइट, ऐसे दो स्टेजेस आपको प्लांट में दिखाई देंगे. अब ये हमारा टारगेट है टू अंडरस्टैंड द स्ट्रक्चर एंड फंक्शन ऑफ फ्लावर राइट हियर. सो फ्लावर मीन्स हाईली मॉडिफाइड रिप्रोडक्टिव शूट. ओके, हाईली मॉडिफाइड रिप्रोडक्टिव शूट विच इज़ डिज़ाइन फॉर सेक्शुअल रिप्रोडक्शन ऑफ कोर्स इज कॉल्ड फ्लावर. सो फ्लावर ये क्या होता है, तो हमने कहा फ्लावर होता है एक स्टेम शूट, क्योंकि उस पर नोड्स होते हैं और उन नोड से वो डिफरेंट वॉल प्रोड्यूस करता है, जैसे कि सेपल, पेटल, स्टेमेन, कार्पेल, ऑल दीज आर दी वॉल्स ऑफ फ्लावर. सो लेट्स हैव अ स्मॉल ब्रीफ व्यू ऑफ फ्लावर टू अंडरस्टैंड इट्स वेरियस कंपोनेंट्स. तो यहाँ पे हम एक छोटा स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे फ्लावर का, विद सेंट्रल वॉल कॉल्ड गाइनोशियम. तो ये हमने यहाँ पे गाइनोशियम ड्रॉ कर दिया है. ठीक है, इसको आप कह सकते हो कि ये इसका सेंट्रल वॉल है. ठीक है, इस सेंट्रल वॉल को आप अटैच कर सकते हो. ये है बेसमेंट ऑफ फ्लावर थैलेमस, और ये है स्टॉक ऑफ फ्लावर दैट इज पेडिसेल. ठीक है, ये होता है पेडिसेल, स्टॉक ऑफ फ्लावर. बट हियर इट इज द सेंट्रल वॉल एंड दैट इज द गाइनोशियम. इट्स यूनिट इज कॉल्ड पिस्टिल और कार्पेल, हैविंग वन और मोर ओव्यूल इन इट.
इसके अंदर एक या एक से ज़्यादा ओव्यूल हो सकते हैं, फिर उसमें एम्ब्रियो सैक होगी, उसमें फीमेल गैमेट होगा ऑफ कोर्स राइट देयर। यहाँ से आप इस तरह का ड्रॉ कर सकते हो आउटर मोस्ट व्हर्ल, दैट इज सेड टू बी सेपल। तो ये सेपल रहता है, इसको आप इस तरह लेबल भी कर सकते हो सेपल, दैट इज द सिंगल इंडिविजुअल मेंबर ऑफ कैलिक्स कॉल्ड सेपल। ठीक है, ये जो सबसे नीचे आपने दिखाया है इसका नाम है पेडिसेल स्टॉक ऑफ फ्लावर, जिस पे फ्लावर बेस्ड है उसका नाम है थैलेमस, राइट। ये है थैलेमस, इस पे नोड्स होंगे डिफरेंट टाइप के जहाँ से वॉल्स निकलते हैं। सो राइट हियर दैट इज़ द अट्रैक्टिव पार्ट ऑफ फ्लावर वी कैन से, ये इसको आप कह सकते हो जो यहाँ से निकला है, ये इस तरह हाईली डेकोरेटेड वॉल के अट्रैक्टिव मोस्टली सेंटेड फ्रेग्रेंसफुल ये रह सकता है इस तरह। तो ये काफ़ी बड़ा लार्ज एक्सपांडेड पार्ट आप देख रहे हो और इसका नाम है पेटल। पेटल इज द इंडिविजुअल मेंबर ऑफ करोला। ओके, कैलिक्स करोला ये नॉन एसेंशियल वॉल्स होते हैं फ्लावर के, क्योंकि ये डायरेक्ट रिप्रोडक्शन में हिस्सा नहीं लेते हैं। ठीक है, इसलिए आप कह सकते हो ये नॉन एसेंशियल है। और अंदर की तरफ देखोगे आप कि यहाँ पे आपको दिखाई देगा मेल वॉल, ये इस तरह आप ड्रॉ कर सकते हो। ठीक है, ये जो मेल वॉल यहाँ दिखाए गए हैं इसका नाम एंड्रोशियम है, और ये एंड्रोशियम यानी कि स्टैमेन, इसका इंडिविजुअल मेंबर ये आप ऐसे दिखा सकते हो। सो दैट इज द स्टैमेन एंड दिस वन इज द सेंट्रल वॉल कॉल्ड कार्पेल और पिस्टील। सेंट्रल वॉल क्या होता है? कार्पेल और पिस्टील, उसको हम इन डिटेल अभी रिसेंट फॉर्म में देखेंगे, बट यहाँ पहले समझ लेते हैं इस टिपिकल। अगर मान लो ये LSF फ्लावर है लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन, तो इसमें आपको ये सारी चीज़ें दिखाई देगी। ये फ्लावर का स्टॉक है, ठीक है, और इसको आपने पेडिसेल कहा है। फ्लावर का जो बेसमेंट है जिसपे फ्लावर बेस्ड होता है उसका नाम है थैलेमस, और थैलेमस पे जो नोड्स होते हैं वहाँ से निकलेंगे डिफरेंट वर्ल्ड्स ऑफ फ्लावर, दैट इज द आउटर मोस्ट वर्ल्ड कॉल्ड सेपल। तो सेपल का एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन यहाँ ले लेते हैं। सेपल ये आउटर मोस्ट है, ग्रीन है, तो जो बाहर रहता है हमेशा वो प्रोटेक्टिव होता है। सो दैट्स हाउ इट्स फंक्शन इज प्रोटेक्शन ऑफ फ्लावर इन बर्ड कंडीशन। ठीक है, जब ये बर्ड कंडीशन में होगा अनओपन फ्लावर, तब ये कैलिक्स इसको प्रोटेक्ट करेगा। तो एज बीइंग आउटर मोस्ट इट इज़ प्रोटेक्टिव, एंड एज बीइंग ग्रीन इट इज़ फोटोसिंथेटिक इन नेचर। ओके, तो ये रहा सेपल। ठीक है, ये फिर इसके आगे आप देख सकते हो पेटल। पेटल ये काफ़ी बड़ा लार्ज आउटरमोस्ट जो दिखता है एक्चुअली, और वो रहता है काफ़ी अट्रैक्टिव, वो रहता है कलरफुल, वो रहता है सेंटेड, और उसमें नेक्टरीफेरस ग्लैंड्स भी एसोसिएट होते हैं, राइट, विच इज़ गोइंग टू अट्रैक्ट पॉलिनेटिंग एजेंसीज लाइक इंसेक्ट्स एंड बर्ड्स। इंसेक्ट्स एंड बर्ड्स यहाँ पर अट्रैक्ट किए जाएंगे, और उसकी वजह से होगा एक सुपर फेनोमेना जिसका नाम है पॉलिनेशन। ठीक है, पॉलिनेशन, जिसके बगैर फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। ओके, दैट्स हाउ फ्लावर इज नीड टू बी पॉलिनेटेड, और उसके लिए चाहिए डिफरेंट एजेंसीज फॉर क्रॉस पॉलिनेशन, और एजेंसीज को अट्रैक्ट करते हैं ये सुपर पार्ट ऑफ द फ्लावर कॉल्ड पेटल। सिंगल यूनिट का नाम पेटल है, और सारी चीज़ों को एक साथ आपने करोला कहना है। तो ये नॉन एसेंशियल है बिकॉज दे डू नॉट इन्वॉल्व डायरेक्टली इन रिप्रोडक्शन एंड दे डू नॉट प्रोड्यूस एनी गैमेट्स। दैट्स हाउ आर पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट इज ऑफ कोर्स दिस ट्विनल वॉल्स, जिसका नाम है ये स्टैमेन, इंडिविजुअल मेंबर का नाम है, उसका नाम आप कह सकते हो एंड्रोशियम है मेल वॉल, और ये फीमेल वॉल सेंट्रल जिसका नाम कार्पेल या फिर पिस्टील है। तो कार्पेल या पिस्टील क्या है? सेंट्रल वॉल है, उसके जस्ट बिसाइड स्टेमन होते हैं एंड्रोशियम मेल वर्ल ऑफ द फ्लावर। तो यही हमारा पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट है कि हम उसको समझ ले एंड्रोशियम कैसे मेल गैमेट्स बनाएंगे और गाइनोशियम कैसे फीमेल गैमेट्स बनाएंगे। ओके, उसको आप कह सकते हो कि यहाँ पे जो माइक्रोस्पोर्स बनेंगे माइक्रोस्पोरोजेनेसिस होगा, राइट, तो कैसे होगा और कहाँ पे होगा। उसी तरह फीमेल में मेगास्पोरोजेनेसिस होगा और एम्ब्रियो सैक भी बनाया जाएगा, राइट, ये हम सब समझते हैं वन बाय वन सिक्वेंशियल मैनर में। उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज यहाँ पे आती है, उसके बारे में हमें अवेयर होना है राइट हियर विद हेल्प ऑफ दिस स्केच। तो यहाँ पे आप देखिए, जिस फ्लावर में पेडिसेल होता है, ठीक है, उसको आप कह सकते हो पेडिसिलेट फ्लावर। ठीक है,
फ्लावर हैविंग पेडिसेल इज कॉल्ड पेडिसिलेट फ्लावर। और जिस फ्लावर में ये स्टॉक नहीं होता है ना, ठीक है, उसको आप कह सकते हो सेसाइल फ्लावर, मतलब उसको स्टॉक नहीं है, फ्लावर विदाउट पेडिसेल, ठीक है, हाँ, तो उसको आप कह सकते हो सेसाइल फ्लावर। जिस फ्लावर में चारों होल्स होते हैं, ठीक है, सॉरी, उसको आप कह सकते हो कंप्लीट फ्लावर। जिस फ्लावर में चारों होल्स प्रेजेंट होते हैं आपने उसको कहना है कंप्लीट फ्लावर, हैविंग ऑल मेजर फोर होल्स, ठीक है, वो है कंप्लीट फ्लावर। अगर ये चारों में से कोई एक भी डेफिशिएंट होता है तो वो फ्लावर बन जाता है ऑटोमेटिक इनकम्प्लीट फ्लावर, ठीक है, कंप्लीट फ्लावर हैविंग ऑल फोर होल्स, जिसका नाम है बाहर से अंदर की तरफ कैलिक्स करोला एंड्रोशियम गायनोशियम, ठीक है, तो चारों है तो कंप्लीट है, चारों में से कोई एक मिसिंग है तो इनकम्प्लीट है, ठीक है। अब है टर्म हमारे पास परफेक्ट फ्लावर, सो विच फ्लावर इज सेड टू बी परफेक्ट। परफेक्ट होने के लिए वो रिप्रोडक्शन का काम करता है फ्लावर, इसलिए उसमें एंड्रोशियम और गायनोशियम अगर होते हैं एसेंशियल होल्स, अगर किसी फ्लावर में एसेंशियल होल्स प्रेजेंट है दोनों, तो वो कहलाता है कंप्लीट तो नहीं बट परफेक्ट ज़रूर हो जाएगा वो, क्योंकि कंप्लीशन के लिए चारों होल्स चाहिए लेकिन परफेक्शन के लिए दो चाहिए, ठीक है, स्टैमिन कार्पेल एंड्रोशियम गायनोशियम अगर उसमें है तो वो जाता है परफेक्ट फ्लावर, गॉट इट। तो ये चीज़ें आप याद रखिए। अब इनका जो नंबर है वो वेरी होता है स्पीशीज़ टू स्पीशीज़, ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हो ये स्टेमेंस कभी चार हो सकते हैं, आठ हो सकते हैं, 4, 8 और इन न्यूमरस क्वांटिटी, ठीक है। सिमिलरली ये जो पिस्टिल है, कार्पेल है, ये एक भी हो सकता है मोनो कार्पेलरी, ठीक है, या फिर मल्टी कार्पेलरी, फिर वो जुड़े हुए हो सकते हैं या फिर वो सेपरेट हो सकते हैं, सिन कार्पस एपो कार्पस आगे हम पढ़ेंगे, ठीक है ना। बट इतना चीज़ आप याद रखिए कि यही वो स्ट्रक्चर है फ्लावर जो एसोसिएट करता है विथ ऑफकोर्स वी कैन से प्रोडक्शन ऑफ गैमेट्स एंड इट्स फर्टिलाइजेशन, दोनों चीज़ें यही होगी, इसीलिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज़ नॉट पॉसिबल विदाउट दीज स्पेशल स्ट्रक्चर्स कॉल्ड फ्लावर्स। तो फ्लावर्स का मेन मोटिव जो है, ठीक है, वो है रिप्रोडक्शन। तो हम इसमें आप पढ़ेंगे वन बाय वन टू इम्पॉर्टेंट वर्ल्स, दैट इज नंबर वन वी हैव एंड्रोशियम। तो एंड्रोशियम जो होता है, जिसको आप मेल वर्ल कहिए, ठीक है, उसका जो इंडिविजुअल यूनिट है उसका नाम होता है स्टैमेन। सो लेट्स हैव अ लुक एट द स्ट्रक्चर एंड फंक्शन ऑफ स्टैमेंस। सो वी आर द टाइटल राइट हियर, एंड्रोशियम। एंड्रोशियम ये हमारा टाइटल हो गया ऑटोमेटिक, ठीक है, क्योंकि ये मेल वर्ल है, इंस्टेड ऑफ कैलिक्स करोला वी हैव टू डील विद एंड्रोशियम। एंड्रोशियम इज नथिंग बट मेल वर्ल ऑफ फ्लावर, ठीक है, ये फ्लावर का क्या होता है, मेल वर्ल। इसका जो इंडिविजुअल यूनिट है, सिंगल मेंबर, ओके, उसका नाम है स्टैमेन। स्टैमेन क्या है, इंडिविजुअल यूनिट, सिंगल मेंबर इज सेड टू बी स्टैमेन। एंड स्टैमेन कंसिस्ट ऑफ थ्री कंपोनेंट्स, थ्री पार्ट्स, ओके, उसमें एक बैग लाइक स्ट्रक्चर है जिसका नाम एंथर है, ओके, एंथर जनरली डाइथिकस होता है, उसमें दो चैम्बर्स पाए जाते हैं बड़े, ठीक है, और उसको जोड़ने वाला होता है कनेक्टिव, ओके, और इसमें होता है फिलामेंट, इसका स्टॉक। फिलामेंट एंथर दो मेजर पार्ट्स है और बीच में कनेक्टिव रहेगा टू कनेक्ट देम। तो ये एंथर है, फिलामेंट है, कनेक्टिव है, सब मिलके बनेगा इस टाइप का स्टैमेन। जस्ट राइट हियर यू कैन सी हियर अ बैग लाइक स्ट्रक्चर एंड दैट बैग इज कॉल्ड एंथर। इसका नाम क्या है, एंथर। यहाँ पे आप देख सकते हो कनेक्टिव और यहाँ पे आप देख सकते हो अ फिलामेंट, ठीक है, तीनों मिला के इसको आप क्या कहिए, स्टैमेन। सो दैट इज द स्टैमेन, सिंगल इंडिविजुअल मेंबर ऑफ एंड्रोशियम, एंड दिस पर्टिकुलर एंथर इज प्रेजेंट एट द टॉप एज अ बैग, ठीक। तो ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हो एंथर, अभी एंथर कैसे होता है, तो अलग अलग शेप साइज में आपको एंथर मिलेगा, ठीक है, इसका जो अटैचमेंट है फिलामेंट से वो भी अलग अलग टाइप का होता है, ठीक, जैसे कि ये वर्साटाइल एंथर होते हैं, 360 डिग्री पे ऐसे रोटेट हो जाते हैं, ओके, फॉर द सेक ऑफ वी कैन से डिहाइड्रेशंस या डिस्पर्सल जो होता है इसमें से पोलन ग्रेन्स का, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राइट। तो ये कभी एडनेट होते हैं, राइट, कभी बेसिफिक्स होते हैं, कभी ये ऊपर की तरफ से डॉर्सिफिक्स इस तरह होता है, स्टॉक अटैच
चाहे एडनेट हो, बेसिफिक्स हो, डॉर्सिफिक्स हो या वर्साटाइल हो, ठीक है। हमारा पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट ये एंथर है, पैग, ओके। तो हमें समझना है उसके अंदर क्या है, राइट। और मेल गैमेट्स कहाँ बनेंगे एक्चुअली, या फोलन ग्रेन्स कहाँ बनेंगे जिससे कि मेल गैमेट्स आगे बनाए जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए, ये जो एंथर बैग लाइक स्ट्रक्चर है, इस एंथर के अंदर, ओके, राइट देयर इनसाइड देयर आर टू चेंबर्स, दैट्स हाउ इट इज कॉल्ड डाइथीकस इन मेजोरिटी ऑफ द केसेस, इट इज डाइथीकस। इसका मतलब देयर आर टू लोब्स, इसीलिए इसको आप कह सकते हो बाइलोब्ड, ठीक है, डाइथीकस। बट इन सम स्पीशीज द एंथर शो सिंगल बैग लाइक स्ट्रक्चर और सिंगल cavity in it, single lobe in it, hence said to be monothecus, ठीक है। कभी इसमें एक सिंगल चेंबर भी हो सकता है, लेकिन चेंबर जो एक होता है लोब, उसके अंदर आपको फिर से टू सब कैविटीज दिखाई देंगे, राइट, जिसको आप कह सकते हो लोब्यूल, ओके, लोब्स में होते हैं लोब्यूल, या फिर यहाँ पे इसको हम नाम देंगे टेट्रालोक्यूलर, टेट्रालोक्यूलर, ठीक है। टेट्रालोक्यूलर का मतलब है इसमें डिफरेंट फोर छोटे कैविटीज मिलेंगे, चाहे इसमें दो बड़े चैम्बर हो, हर चैम्बर में दो छोटे बैग लाइक स्ट्रक्चर है, ओके, कैविटीज़ है, जिसका नाम है लोब्यूल, ओके, या लोक्यूल। तो चार है तो हम इसको कह सकते हैं टेट्रालोक्यूलर, ठीक है। अगर ये डाइथीकस है तो टेट्रालोक्यूलर होगा, और अगर ये मोनोथीकस है तो फिर ये बायलोक्यूलर होगा, ठीक है ना। उसमें दो चैम्बर्स तो आपको दिखाई देंगे ही एनी हाउ, ठीक है। अगर उसमें एक ही बड़ा चैम्बर है तो उसमें दो सब चैम्बर्स होते हैं, और अगर उसमें दो बड़े लोब्स हैं तो उसमें फोर डिफरेंट लोक्यूल्स मिलेंगे, राइट। ये स्ट्रक्चर हम आगे पढ़ेंगे जिससे कि आप समझ जाओगे, ओके। तो ये एंथर जो होता है एक बैग लाइक स्ट्रक्चर है, और इसमें डेवलप होते हैं, यस ऑफ कोर्स, पोलन ग्रेन्स, पोलन ग्रेन्स इसी में डेवलप होंगे। और पोलन ग्रेन्स को आप एक दूसरा नाम दे सकते हो माइक्रोस्पोर्स, पोलन ग्रेन्स आर कॉल्ड माइक्रोस्पोर्स। और पोलन ग्रेन या माइक्रोस्पोर होते हैं कैविटीज, या आप कह सकते हो चैम्बर्स में, राइट। तो इन चैम्बर्स को आप कहिए पोलन सैक्स, पोलन चैम्बर। तो पोलन चैम्बर में ये पोलन ग्रेन्स बनते हैं फ्रॉम स्पोरोजिनस टिश्यूज, फ्रॉम आर्किस्पोरियस सेल्स, राइट। और फिर वो जो प्रोसेस है उसका नाम है माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, और उससे बनेगा माइक्रोस्पोर या पोलन ग्रेन। तो वो जो प्रोसेस है, उस प्रोसेस में मायोसिस इन्वॉल्व होगा, वो रिडक्शन डिवीजन होगा, इसलिए सारे माइक्रोस्पोर या पोलन ग्रेन ये हैप्लॉयड बनाए जाएंगे। और वो पोलन ग्रेन बहुत ही टिपिकल स्ट्रक्चर है, उसमें स्पोरोपोलिनिन से उसको प्रोटेक्शन दिया गया है, काफ़ी रेजिस्टेंट है, इतना स्ट्रांग है, नॉन बायोडिग्रेडेबल कंपोनेंट्स में आ जाता है, ओके। और आप देख सकते हो कि उसी से उसके फॉसिल्स भी हमें मिलते हैं, दे कैन बी प्रिजर्व फॉर अ लॉन्ग टाइम। तो ये जो पोलन ग्रेन है आगे जाके दो मेल गैमेट्स बनाएगा, और इसलिए प्लांट्स में एंजियोस्पर्म में डबल फर्टिलाइजेशन प्रोसेस इंश्योर होगी, दैट्स ग्रेट अबाउट द प्लांट, ओके। तो पोलन ग्रेन ऐसा स्ट्रक्चर है जो मेल गैमेट्स से एसोसिएटेड है, बट वो मेल गैमेट्स नहीं है, ठीक है। हर पोलन ग्रेन या माइक्रोस्पोर दो मेल गैमेट बनाएगा, और उसी से डबल फर्टिलाइजेशन इंश्योर होगा। तो इस चीज़ को आपने अच्छी तरह समझ लेना है कि जो सब कुछ बनेगा पोलन ग्रेन्स, वो बनेगा एंथर के अंदर, राइट हियर। और यहाँ पे कैविटीज़ में जो फोर कैविटीज़ यहाँ पे रहते हैं, ठीक है, इस तरह, तो इन कैविटीज़ के अंदर क्या बनाया जाएगा, इन कैविटीज़ के अंदर ये पोलन ग्रेन्स बनाए जाएंगे, और ये चार के ग्रुप में होते हैं, इसलिए उसको आप टेट्राड कह सकते हो, पोलन टेट्राड, ठीक है। वो कैलोस प्लग से अटैच होते हैं, उसको स्पोरोपोलिनिन सेपरेट करेगा, और एक इंडिविजुअल पोलन ग्रेन फिर आइसोलेट होगा ऑफ कोर्स। तो ये सारा स्ट्रक्चर तभी बाहर निकलेगा जब वो एंथर डिहाइस या ब्रेक होगा थ्रू स्टोमियम, राइट। तो इन चीज़ों को समझने के लिए हम इसको नेक्स्ट लेक्चर में डील करेंगे। सो दैट इज़ द पार्ट ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इंट्रोडक्शन, ओके। सो फ्रॉम नेक्स्ट लेक्चर वी हैव टू डील विद द ट्रांसवर्सेक्शन ऑफ एंथर। थैंक्स फॉर वॉचिंग।